सब पड़ा हुआ है जो हमारी पुलिस की टीम तुरंत मौके पर पहुंची और देखा तो पौंड और डोलवाड़ा गांव के बीच एक पुल के पास एक 35 से 40 वर्ष की महिला का शव पड़ा हुआ था तो मौके पर पहुँच उसको तुरंत सब को प्रिजर्व करवाया और सीन को क्राइम सीन को कॉर्डन ऑफ करके चार पांच टीमें हमने बनाई और सभी टीमों को अलग अलग टास्क दे करके आ, इस केस को जल्दी से जल्दी सॉल्व करने के लिए हमने विभिन्न ग्रुपों में जो मृतक महिला थी उसके फोटो वगैरह शेयर किए और हमारी प्रिंट और ह्यूमन रिसोर्सेज से हमने आगे की तपास चालू की जिसके बाद में हमें ये जानकारी मिली कि शेरकृपा बंगलोज में राजेंद्र श्रीवास्तव एक आरोपी जो हमारा आइडेंटिफाई हुआ है उसकी वाइफ पिछले लगभग एक दिवस से घर पर नहीं है तो उससे हमने वहाँ जाकर पूछप की और उसको इंटरव्यूट किया घर पर कि भाई तुम्हारी वाइफ कहाँ है क्या बात है तो उसने ये कन्फेस किया कि उनका पिछली रात नौ तारीख को लगभग दस ग्यारह बजे के आसपास झगड़ा हुआ था जो कि उनके फैमिली मैटर्स को लेकर कोई झगड़ा हुआ जिसमें उनकी आपस में जपा जपी हुई और उसने तेज धार धार हथियार से अपनी वाइफ के गले पर वार किया और उसको तो उसकी हत्या कर दी उसके पश्चात तो वो उसकी लाश को लेकर के आ, अपनी कार में डाल के और बालिया के डोंड और पौंड और डोडवाड़ा गांव के सीमा के बीच में एक पुल के पास में पटक कर चले गए हमने पूछपरछ के आधार पर और कन्फेशन के आधार पर आरोपी को आठ बज के पंद्रह मिनट पर अरेस्ट कर लिया है आप इसमें आगे की तपास चालू है जैसे ही कोई नई सूचना इसमें मिलती है हम कुछ सर आप फैमिली मैटर में એટલે શું કારણ હોઈ શકે આ ફેમિલી મેટર માં અત્યારે તપાસ ચાલે છે કારણ હોઈ શકે છે કે કઈ આનો પર્સનલ કોઈ ઇશ્યુ હોય તો આની તપાસ અમારી પોલીસ કરે છે